بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. آمين يا رب العالمين. آج هم إن شاء الله اللہ کے خاص فضل کرم سے، اس کی خاص رحمت و توفیق سے سورت الممتحنہ کی آیت نمبر 7 آیت سے انورڈ اپنے سبق دیکھیں گے اور کچھ آیات کو سمجھنے کی کوشش کریں گے. سب سے پہلے ہم اسی کی ہم اور اسی بشی اور اسی کی تعریف کرتے ہیں جس نے ہمیں یہ وقت اور یہ مہلت عطا فرمائی، جس نے ہمیں یہ وسائل جیسے کلیات، یہ رزق، یہ ٹیکنالوجی اور بے شمار انعام و اکرام اور فضل و کرم ہمارے اوپر کیا ہے، اور خاص کر جس نے ہمارے دلوں میں یہ ڈالا کہ ہم اس بابرکت کلام کو سمجھنے کی کوشش کریں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اس کوشش میں ہمیں استقامت نصیب فرمائے، اس کی صحیح سمجھ اللہ تعالیٰ ہمیں عطا فرمائے، اس کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی اور اپنے ساتھی کی اصلاح کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور دنیا کے ساتھ ساتھ اللہ ہمیں آخرت کی کامیابی اور بھلائی اور اپنا خاص فضل و کرم ہمارے شامل احوال رکھے. آمین یا رب العالمین. آگے بڑھنے سے پہلے ہم اپنا پچھلا سبق جو ہے اس کا ترجمہ دہراتے ہیں، جو کہ اسی سورہ مبارکہ کی پہلی 6 آیات. کل ہم نے یہ سورہ مبارکہ شروع کی اور اس کا زمانہ نزول، اس وقت کے حالات، اور اس سورہ مبارکہ کے میں آنے والے جو واقعات ہیں ان کے بارے میں مختصر انداز سے کو سمجھنے کی کوشش کی، اور پہلی 6 آیات ہم نے دیکھی تھیں جن کا ترجمہ کچھ اس طرح سے ہے کہ اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو، اے ایمان والو، میرے اور خود اپنے دشمنوں کو اپنا دوست مت بناؤ، تم تو دوستی سے ان کی طرف پیغام بھیجتے ہو جبکہ وہ اس حق کے ساتھ جو تمہارے پاس آ چکا ہے کفر کرتے ہیں. پیغمبر کو اور خود تمہیں بھی محض اس وجہ سے جلا وطن کرتے ہیں کہ تم اپنے رب پر ایمان رکھتے ہو. اگر تم میری راہ میں جہاد کے لیے اور میری رضا مندی حاصل کرنے کے لیے نکلے ہو تو پھر ان سے دوستیاں نہ کرو. تم ان کے پاس محبت کا پیغام پوشیدہ پوشیدہ بھیجتے ہو، اور مجھے خوب معلوم ہے جو تم نے چھپایا اور وہ بھی جو تم نے ظاہر کیا. تم میں سے جو بھی اس کام کو کرے گا، یعنی اللہ کے دشمن کے ساتھ دوستی اور خفیہ پیغام رسانی، تم میں سے جو بھی اس کام کو کرے گا وہ یقیناً راہ راست سے بہک جائے گا. اگر وہ تم پر کہیں قابو پا لیں تو وہ تمہارے کھلے دشمن ہو جائیں، اور برائی کے ساتھ تم پر دست درازی اور زبان درازی کرنے لگیں، اور دل سے چاہنے لگیں گے کہ تم بھی کفر کرنے لگ جاؤ. تمہاری قرابتیں، رشتہ داریاں اور اولاد تمہیں قیامت کے دن کچھ کام نہ آئیں گی. اللہ تعالیٰ تمہارے درمیان فیصلہ کر دے گا، اور جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ تعالیٰ اسے خوب دیکھ رہا ہے. مسلمانوں، تمہارے لیے حضرت ابراہیم علیہ السلام میں اور ان کے ساتھیوں میں بہترین نمونہ ہے، جبکہ ان سب نے اپنی قوم سے برملہ کہہ دیا کہ ہم تم سے اور جن جن کی تم اللہ کے سوا عبادت کرتے ہو ان سب سے بالکل بیزار ہیں. ہم تمہارے عقائد کے منکر ہیں جب تک تم اللہ کی وحدانیت پر ایمان نہ لاؤ. ہم میں تم میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے بغض اور عداوت ظاہر ہو گئی، لیکن ابراہیم علیہ السلام کی اتنی بات تو اپنے باپ سے ہوئی تھی کہ تمہارے لیے استغفار ضرور کروں گا اور تمہارے لیے اللہ کے سامنے
किसी चीज का कुछ अख्तियार नहीं रखता। ऐ हमारे परवरदिगार, तुझी पर हम भरोसा किया, हमने भरोसा किया और तेरी ही तरफ रजू करते हैं और तेरी ही तरफ लौटना है। ऐ हमारे रब, तू हमें काफिरों की आजमाइश में ना डाल और है हमारे पालने वाले, हमारी खताओं को बख्श दे, बेशक तू ही गालिब हिकमत वाला है। यकीनन तुम्हारे लिए इनमें उनमें यानी हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम और उनके साथियों में एक अच्छा नमूना है और उम्दा पैरवी है, खासकर हर उस शख्स के लिए जो अल्लाह की और क़यामत के दिन की मुलाकात की उम्मीद रखता है। जबकि अगर कोई रूगरदानी करे तो अल्लाह ताला बिल्कुल बेनियाज है और सजावार हमदो सना है। ये हमारा कल का सबक था जिसमें अल्लाह और मोमिनों का दुश्मन, अल्लाह तुम्हारा दुश्मन यानी अल्लाह और मोमिनों का दुश्मन जो है उसके साथ दोस्ती रखने के बारे में अल्लाह ताला ने कहा कि तुम्हारा उनके साथ दोस्ती रखना उन लोगों के साथ जिन्होंने अल्लाह की यानी दुश्मनी मोल ली, जिन्होंने मुखालफत की, जिन्होंने अल्लाह के साथ ऐलान जंग कर दिया, उनके साथ तुम्हारा दोस्ती रखना किसी भी सूरत उसकी इजाज़त नहीं, वो मुनासिब नहीं। अगर कोई तुम में से ऐसा करेगा तो फिर अल्लाह ताला तो बेनियाज है इस बात से कि तुम को क्या करते हो, उसकी खुदाई और उसकी मिल्कियत बादशाहत कुदरत में कुछ फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि वो तो अपनी ज़ात में हमीद है। बढ़ते हैं आज के हमारा जो सबक है आयत नंबर 7 से ऑनवर्ड। आज के सबक में इसी मौजू या इसी वाक्य के मुतल्लिक कुछ एक दो और पॉइंट्स हैं जो इनका आगे चलकर इजाफा होगा। पहले तो कुछ आयात जो हैं वो तो पिछले मौजू के ऊपर के दुश्मनी अल्लाह के दुश्मन के साथ दोस्ती जो है अल्लाह ताला कहते हैं कि उन लोगों के साथ जिन्होंने मुखालफत नहीं की अल्लाह के दीन की या जिन्होंने तुम्हें घर से नहीं निकाला ये जिन्होंने तुम्हारे साथ इस तरह से जुल्म और ज्यादती बदसलूकी नहीं की तो अल्लाह तो तुम्हें उनसे हमदर्दी करने से मना नहीं करता, अल्लाह तो तुम्हें मना करता है, बल्कि अल्लाह जो है वो तो इंसाफ करने की तलकीन करता है। जबकि अल्लाह ताला तो मना करता है तुम्हें उन दुश्मनों से मतलब दोस्ती से रोकने के लिए या दोस्ती से मना करता है जिन्होंने तुम्हें घर से निकाला और जिन्होंने तुम्हें मजबूर कर दिया कि तुम यहाँ से हिजरत कर जाओ। एक तो मौजू यही पिछले ही मौजू की कंटिन्यूशन कुछ आयात और उसके बाद फिर एक तो और छोटे छोटे मौजूआत जब आएंगे आगे तो हम देखेंगे आगे बढ़ते हुए चलते जाएंगे इंशाल्लाह। तो सबक शुरू करते हैं आज का आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। फसल्लाहु अन यजअल बैनकुम, करीब है कि अल्लाह वो पैदा कर दे तुम्हारे दरमियान, व बैन अल्लज़ीन आदैतुम मिनहुम, और उन लोगों के दरमियान जो तुम जिनसे तुम दुश्मनी रखते हो। करीब है कि कोई बईद नहीं, करीब है या अनकरीब या कोई बईद नहीं कि अल्लाह ताला तुम्हारे और उन लोगों के दरमियान जिनसे तुम दुश्मनी रखते हो पैदा कर दे। क्या पैदा कर दे? मवद्दा, दोस्ती। वो लोग जो जिनको जिनके बारे में ऊपर जिक्र हुआ उनके फर्दर जो ब्रेक डाउन है उनके साथ ताल्लुकात की या फर्दर एक्सप्लेनेशन उसकी वो ये है कि वो लोग करीब अनकरीब यहाँ पर ये असल्लाहु अनकरीब ये दो मानों में यहाँ पर आ सकता है। एक तो बईद नहीं के यानी खुश मतलब मुसलमानों को मोमिनों को तसल्ली देने के लिए कि जो तुम अपने उन करीबी रिश्तेदारों से या अपने उन करीबी जो साथी हैं जिनके बारे में तुम परेशान हो तो करीब ही है कि अल्लाह ताला तुम्हें फतह अता कर दे या अल्लाह ताला कुछ इस तरह के हालात पैदा कर दे कि वो तुम्हारे दुश्मन जिनसे अल्लाह ताला ने तुम्हें रोक दिया दोस्ती करने का या जिनके साथ खुफिया पैगाम रसानी करने का जो कि से रोक दिया तो हो सकता है कि उनके साथ तुम्हारी दोस्ती हो जाए और तुम्हारे मामला जिनमें तुम अब बेचैन हो या बेकरार हो वो तुम्हारे लिए आसान हो जाए तो तुम्हारे लिए उसमें अल्लाह ताला की रहमत जो है वो जाहिर हो जाए। और दूसरा उनके लिए तसल्ली भी है कि तुमने अल्लाह के रास्ते पर निकले हो,
अल्लाह के रास्ते पर जिहाद करने के लिए निकले हो, तो इस तरह की जो कुर्बानियां हैं वो तो देनी ही पड़ेंगी। तो उसके नतीजे में भी हो सकता है कि अल्लाह ताला तुम्हारे लिए कुछ आसानी वाले मामलात करें। तो बहरहाल ये दोनों तरह से खुशखबरी के तौर पर भी आ सकता है कि आइंदा आने वाले वक्तों में अनकरीब अल्लाह ताला तुम्हें ऐसे हालात पैदा कर देगा कि तुम्हारे वो दुश्मन जिनसे अल्लाह ताला तुम्हें अभी दोस्ती करने से मना कर रहा है, हो सकता है कि तुम्हारी उनके साथ दोस्ती हो जाए, तुम्हारी उनके साथ मोहब्बत चल पड़े। और ये कुछ ज़्यादा वक्त नहीं लगा इस आयत के इस हिस्से को सच्चा होने में। ये आयत जो है फतह मक्का के करीब करीब ये आयात जो हैं वो नाजिल हुई, जैसा कि कल हमने जिक्र किया सुलह हदीबिया के बाद और फतह मक्का के दरमियान। तो इन आयात के नजूल के चंद ही हफ्ते बाद या चंद ही महीनों के बाद फतह मक्का जो है वो हो गया। और उसके नतीजे में हमने देखा कि किस तरह से वो दुश्मन और वो बड़े बड़े सरदार कुरैशों कुरैश के जो शदीद मुखालफत करते थे, वो किस तरह से इस्लाम के दायरे में दाखिल हुए और किस तरह से वो फिर उनके दरमियान मोहब्बत जो है मुसलमानों के दरमियान और उन नौ मुस्लिम जो लोग थे उनके दरमियान किस तरह से मोहब्बत जो है वो भी डेवलप हुई। कि ये अनकरीब अल्लाह ताला ने कहा कि अनकरीब तुम्हारे दरमियान किस तरह से कोई मौका हो जाएगा जिसका फिर कुछ ही हफ्तों कुछ ही महीनों में ये जाहिर भी होगी, ये शायद की हकीकत और सच्चाई जो है। वल्लाहु कदीरुन, और अल्लाह खूब कुदरत रखने वाला है। वल्लाहु गफूर रहीम, और वो बहुत बख्शने वाला और नहायत रहम करने वाला है। अल्लाह खूब कुदरत रखता है कि जब वो चाहे, जहाँ चाहे, जिस तरह से चाहे, जिस अंदाज में चाहे, अपनी बात, अपना कौल, अपना वादा जो है उसको सच्चा कर दिखाए। और फिर वो गफूर और रहीम भी है कि जब इस तरह के मामलात हों और दुश्मन जो है वो इस्लाम के दायरे में आए, तो फिर अल्लाह ताला ने उनको बख्श भी दिया और उनके ऊपर रहम भी किया। तो अल्लाह ताला तो गफूर भी है और रहीम भी है। ला यनहाकुमुल्लाह, नहीं मना करता वो अल्लाह, नहीं मना करता तुम्हें अल्लाह, अनिल लजीना, उन लोगों से, लम युकातिलुकुम फिद दीनी, जिन उन लोगों से जो नहीं वो लड़े तुमसे दीन के बारे में, वलम युखरिजुकुम मिन दियारिकुम, और जिन्होंने और उन्होंने नहीं निकाला तुम्हें तुम्हारे घरों से, अंतबर्रुहुम, कि तुम भलाई करो उनके साथ। अल्लाह तुम्हें उन लोगों के साथ जिन्होंने दीन के बारे में तुमसे झगड़ा नहीं किया, तुमसे जंग नहीं की, और जिन्होंने तुम्हें दीन की बुनियाद पर, उस अल्लाह के ऊपर ईमान लाने की बुनियाद पर, तुम्हारे साथ कोई जुल्म सितम ज्यादती है इस तरह नहीं की कि तुम्हें वहाँ पर रहना, तुम्हारा जीना जो है दोबर कर दिया या तुम्हें घरों से निकलने पर मजबूर कर दिया, जिन्होंने तो ये सारे मामलात नहीं किए, अल्लाह तो तुम्हें उन ऐसे लोगों के साथ या उन लोगों के साथ, भले वो काफिर ही क्यों ना हो, भले अल्लाह तो तुम्हें उनसे दोस्ती करने से मना नहीं करता या तुम्हें उनसे भलाई करने से मना नहीं करता। भलाई करने से मना नहीं करता, इसके दूसरे कंट्रास्ट में ऑटोमेटिकली माना ये निकलता है कि तुम्हें तो उनसे भलाई करने का हुक्म देता है। तो भलाई करने के तुम उनके साथ भलाई करो या उनके साथ अच्छे तरीके से हुस्न सलूक से पेश आओ। वतुक्सितु इलैहिम, और तुम सब इंसाफ का सलूक करो उनकी तरफ, और उनके साथ तुम इंसाफ का सलूक करो, उनके साथ तुम इंसाफ कायम करो। और इंसाफ जो है किस तरह से कायम होगा कि उनका हक जो है वो उनको जरूर अदा कर दिया जाए या उनका हक जो है वो उन तक वहम पहुंचा दिया जाए जिस बात के हकदार हैं। अब नॉन मुस्लिम्स के साथ जैसा कि कल भी जिक्र हुआ था कि ताल्लुकात रखना या उनके साथ मामलात जो है वो रखना, उसमें कोई ऐसी ममानत नहीं है। हाँ, अलबत्ता जो खुले तौर पर अल्लाह की दुश्मनी जो है उसको जाहिर कर दे, खुले तौर पर इस्लाम की मुखालफत जो है वो करे और खुले तौर पर इस तरह के इकदामात करे, तो उसके लिए तो फिर खुली दुश्मनी और खुली जंग रखना जो है उसका हुक्म दिया गया है। जबकि वो लोग जो बेज़रर हैं उनके साथ बल्कि अच्छा बर्ताव करने की और इंसाफ करने की तलकीन की गई है। जैसे कि हजरत अस्मा बिनते अबू अबी बकर जो है, हज़रत अबू बकर की एक बीवी जो है वो काफिरा थी, मुशरिका थी। तो वो मुशरिका बीवी जो है हज़रत अबू बकर की, वो मदीना से, सॉरी, मक्का से मदीना सफ़र करके आई अपनी बेटी से मिलने के लिए, हज़रत अस्मा बिनते अबी बकर से मिलने के लिए। तो जब वो
मदीना पहुंची तो हजरत हसन असमा ने रज़ी अल्लाह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इजाज़त ली या उनसे जिक्र किया कि इस तरह से मेरी मुशरिका माँ है जो मुझसे मिलनी आई है, तो क्या मैं उससे मिल लूँ और क्या मैं उससे उसके साथ सिला रहमी करूँ। तो उसके जवाब में फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे कहा कि हाँ तुम ज़रूर उनके साथ सिला रहमी करो। तो सिला रहमी करना जो है वो करीबी रिश्तेदारों के साथ या करीबी साथियों के साथ, चाहे वो नॉन मुस्लिम ही क्यों ना हो, उसका उसकी उसकी तरगीब दी गई है और उसका उसकी तरफ रागब किया गया है कि ऐसा करने से उनके दरमियान उनके दिल में एक मोहब्बत जो है, मोहब्बत के जज्बात जो है वो उभरे मुसलमानों के लिए, मुसलमानों के बारे में कुछ शकूक व शबाब या कुछ अहमाम जो है वो क्लियर हो जाए। बहुत सारे इसके बेनिफिट जो हैं वो हो सकते हैं और हो सकता है कि इस तरह से वो मुसलमानों का जो हुस्न सलूक है उसको देख कर वो इस्लाम की तरफ माइल हो और फिर दायरा इस्लाम में दाखिल हो जाए। तो इसके बहुत सारे बेनिफिट जो हैं वो इस आयत के हमें मिलते हैं। लिहाजा नॉन मुस्लिम्स के साथ सख्ती से पेश आना या सख्त मामलात जो है इस तरह से रखना, शिद्दत पसंदी के साथ पेश आना, उसकी यहाँ पर जो है एक नफ़ी का उनसर जो है वो हमें इन आयात से मिलता है, बल्कि उनके साथ भलाई और इंसाफ करने का। अब इंसाफ भी मुसलमानों को है कि उनके जो हकूक़ हैं वो उनको बहम पहुँचाओ, जो उनके साथ मामलात हैं उनमें तुम इंसाफ से काम करते रहो। इन अल्लाह युहिब्बु, हकीकत यह है कि अल्लाह ताला तो पसंद करता है, बेशक अल्लाह ताला पसंद करता है अल-मुक्सितीन, इंसाफ करने वालों को। अल्लाह ताला तो इंसाफ करने वालों को पसंद करता है, जिसका जो हक है उसको उसका हक पहुंचा देना जो है ये इंसाफ का एक सबसे बुनियादी तकाजा है। और जो इंसाफ करता है जिस भी मामले में, अल्लाह ताला उसे पसंद करता है, उससे मोहब्बत करता है, युहिब्बु उससे मोहब्बत करता है। इन्नमा यन्हाकुमुल्लाहु, बेशक सिर्फ मना करता है अल्लाह तुम्हें। इस आयत में, आयत नंबर 7 और 8 में तो हमने देखा कि अल्लाह तुम्हें उन लोगों के साथ जिन्होंने तुम्हारे दीन की वजह से या तुम्हारे दीन के रास्ते में कोई रोड़े नहीं अटकाए, तुम्हारे ऊपर जुल्म सितम नहीं किया, उनके साथ दोस्ती रखने या उनके साथ भलाई करने से मना नहीं करता। जबकि अल्लाह ताला किन किस चीज़ से मना करता है या किन लोगों से दोस्ती और भलाई करने से मना करता है, दोस्ती करने से मना करता है। इन्नमा यन्हाकुमुल्लाहु, बेशक सिर्फ मना करता है अल्लाह ताला तुम्हें, अनिल्लज़ीन क़ातलू फिद्दीन, उन लोगों से जिन्होंने जंग की या जो लड़े तुमसे, फिर दीन के बारे में, तुम्हारे दीन की वजह से, तुम्हारे मुसलमान होने की वजह से, तुम्हारे मोमिन होने की वजह से जिन्होंने तुम्हारे साथ झगड़ा किया, लड़ाई की। वह आखरा जो कुम मिन दियारिकुम, और उन्होंने तुम्हें निकाल दिया तुम्हारे घरों से, और उन्होंने तुम्हें तुम्हारे घरों से निकलने पर मजबूर कर दिया, इस कदर जुल्म और सितम और ज्यादतियाँ की तुम्हारे ऊपर। वज़ाहिरु अला इखराजिकुम, और उन्होंने मदद की तुम्हारे तुम्हारे निकालने पर, यानी ना सिर्फ उन्होंने खुद से कोशिश की बल्कि तुम्हारे खिलाफ इकदाम करने वाले जो दूसरे लोग थे उनकी भी मदद की कि किसी तरह से वो तुम्हें मदीना से, सॉरी मक्का से बाहर निकलने पर मजबूर कर दिया, या तुम्हें मतलब मजबूर कर दिया कि तुम अपने दीन को बचाकर वहां से निकल खड़े हो जाओ। तो अल्लाह ताला तो तुम्हें मना करता है उन लोगों के, किस बात से मना करता है, अन तवल्लुहुम, के तुम दोस्ती करो उनके साथ। तो अल्लाह ताला तो तुम्हें दोस्ती करने से, ऐसे लोगों के साथ दोस्ती करने से मना करता है जिन्होंने तुम्हारे दीन की वजह से तुमसे किताल किया, तुमसे जंग की और तुम्हें घरों से यानी मक्का से निकलने पर मजबूर कर दिया, और उन लोगों का या उन कुव्वतों का या उन साजिशों का हिस्सा भी वो बने जो जो तुम्हें उस महर्रक थी, तहरीक पैदा करती थी तुम्हें तुम्हारे घरों से यानी मक्का से निकल जाने पर। वमन यतवल्लहुम, और जो दोस्ती करेगा, अब यहाँ पर दोबारा से आ गया, पिछली कल के सबक में भी बहुत वाज़े अहकाम थे और अब दोबारा से अल्लाह ताला ने क्लैरिफाई कर दिया कि क्यों तुम्हें अल्लाह ताला तुम्हारे दुश्मनों के साथ अल्लाह के दुश्मनों के साथ तुम्हें दोस्ती रखने से मना करता है। दोबारा से यहाँ पर है कि तुम अगर ऐसे लोगों के साथ हो, वमन यतवल्लाहुम, और जो कि दोस्ती करेगा उनसे ऐसे लोगों के साथ,
जिन्होंने तुम्हारे दीन की वजह से तुम्हारी मुखालफत की है, तुम्हारे पास ऊपर जुल्म और सितम किया है, जे दर हकीकत अल्लाह के खिलाफ उन्होंने जंग की, तो जो कोई ऐसे दोस्ती करेगा ऐसे लोगों के साथ, फाउलाइका हुम जालिमुन, तो वही लोग दर हकीकत जालिम है, वही लोग दर हकीकत जुल्म करने वाले हैं। उनका जुल्म का नतीजा या उनकी दोस्ती का नतीजा जो है दुनिया में दीन जो है उसकी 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 कमज़ोरी का बायस आएगा, दीन की मुखालफत में शिद्दत का बायस बनता है, ईमान वाले जो है उनके ऊपर जुल्म व सितम का बायस बनता है, या तो या उनके खिलाफ इकदाम जो है उनमें तुम्हारा हिस्सा जो है वो डायरेक्टली इनडायरेक्टली हो जाता है। तो लिहाजा जो कोई ऐसे जालिम लोगों के साथ, ऐसे अल्लाह के दुश्मन लोगों के साथ दोस्ती करेगा, तो वो दर हकीकत खुद ही वही लोग जालिम है। और जो दुनिया में जो ऐसा करेगा दर हकीकत उसने अपने नफ्स के ऊपर जुल्म किया कि आखिरत में उसका अंजाम जो है बहुत बुरा अंजाम जो है वो उनको सहना ही है। यानी दुनिया में डायरेक्टली इनडायरेक्टली वो अपने ऊपर और अपने साथियों के ऊपर या अपने जो अहले ईमान जो लोग हैं उनके ऊपर जुल्म व सितम ढाता रहा, और आखिरत में तो फिर उसका नतीजा ये होगा कि उसने उसकी अपनी जान के ऊपर जुल्म जो है वो जाहिर हो जाएगा। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, ऐ ईमान वालों, इज़ा जाअकुमुल मुअमिनातु, जब आ जाए तुम्हारे पास, जब आए तुम्हारे पास मुमिनातु ईमान वालियाँ, मुमिनात मुहाजिरातिम हिजरत करने वालियाँ, फम ताहिनुहुन्ना, तो तुम आजमाइश करो उनकी, तो तुम इम्तहान ले लो उनका। अब ये फम ताहिनुहुन्ना, इसी से सूरत मुमतहिना इसका इस सूरह मुबारका का नाम भी है। बहर अब इस आयत में एक जो दूसरा इशारा या दूसरा एक मामला जो है जिसकी तरफ अल्लाह ताला की रहनुमाई हमें मिलती है कि वो औरतें जो तुम्हारे पास हिजरत करके आ जाएं उनकी तुम उनके ईमान का तुम इम्तिहान जो है वो ले लो, ये तसल्ली करने के लिए कि वो क्या वो वाकई इस्लाम की खातिर हिजरत करके आई हैं। अब ये सुलह हुदैबिया के जो शिके हैं उनके तहत तो कोई मुसलमान अगर मक्का से मदीना में आ जाएगा तो उसको तो वापस करने का मतलब एक शिक जो है वो सुलह हुदैबिया में वजूद थी। लेकिन यहाँ पर अल्लाह ताला कह रहे हैं इस आयत में आके जाकर वाजे होगा कि जो वहाँ पर मोमिनात जो है वो हिजरत करके हैं, तो तुम उनके इम्तहान उनका उनके ईमान का इम्तहान लेके कुछ जांच परख करके उनको फिर वापस मत करो। तो अब किस्सा ये है कि बहुत सारे सुलह हुदैबिया के बारे में काफ़ी तफसील से हमने देखा था उस वक्त, और उसकी जो क्लासेस थी, जो उस एग्रीमेंट की जो क्लासेस थी, जो शिक्कियाँ थी, वो मुसलमानों के लिए बड़ी शुरू में परेशान कुन रही कि ऐसे ऐसे उसमें शिक्कें लिखी हैं कि जो मुसलमानों के खिलाफ या मुसलमानों के लिए तश्वीश का बाइब थी। उसमें सबसे अहम शिक ये थी कि जो कोई मक्का से मदीना की तरफ जाएगा उसको मदीना वाले वापस कर देंगे, लेकिन जो कोई मदीना से मक्का की तरफ जाएगा तो उसको कभी वो वापस नहीं करेंगे। तो ये शिक जो है इसके ऊपर भी एग्री हुआ था। तो अब उसके बाद हमने शुरू शुरू में देखा कि कुछ जो मुसलमान मर्द थे वो तो वहाँ पर आए या मक्का से मतलब भाग कर वो मदीना की तरफ आए, लेकिन मदीना में जब पहुंचे तो उनका तकाजा किया गया मक्का वालों की तरफ से और उनको वापस उनके हवाले कर दिया गया। वो एक अलग से एक बहुत लंबी बहस भी है कि कुछ जो है उनमें से वो अपने रास्ते में ही उन्होंने अपने मतलब उनसे पीछा छुड़ाकर मदीना वापस आने के बजाय एक दूसरी जगह पर जाकर उन्होंने मतलब अपना ठिकाना बना लिया। बहरहाल मुसलमान मर्दों के लिए तो कुछ वाक्यात हमने ऐसे पढ़े थे, लेकिन मुसलमान औरतों के बारे में ये पहला वाक्या जो है वो हज़रत उम्मे कुलसूम बिनते उकबा जो है वो मुसलमान थी लेकिन मक्का में पीछे रह जाने वालों में से थी, लेकिन उन्होंने फिर सुलह हुदैबिया के बाद उन्होंने वो हिजरत करके मदीना आई, और मदीना आकर वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुजूर जो है वो पेश हो गई। अब जब वो मदीना आई तो उनके पीछे उनको लेने के लिए उनके दो भाई जो है वो मदीना पहुंचे, और उन्होंने तकादा कर दिया कि हज़रत उम्मे कुलसूम जो है रज़ियल्लाहु तआला अन्हा उनको वापस कर दिया जाए। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको वापस करने से इनकार कर दिया, और जब उसकी तफसील पूछी गई तो मतलब एक शिक जो है वही शिक जो है उसके बारे में कुछ काफ़ी इबहाम था।
बहुत सारी मुख्तलिफ तरह की रिवायात इसके बारे में मिलती हैं, उसके अल्फाज के बारे में कि वो शिक के अल्फाज क्या थे। लेकिन सही बुखारी की एक बड़ी कवी हदीस जो है सनद के साथ, जो कवी सनद के साथ नकल है, उसमें जो अल्फाज इस शिक के दर्ज हैं उसमें है कि सुहेल बिन अम्र जब एग्रीमेंट किया उसने, सुलह हुदैबिया जब किया उसने, तो उसने उसमें लिखा दिया कि और ये तुम्हारे पास है, उसका उर्दू तर्जमा कुछ रहा है कि और ये कि तुम्हारे पास हम में से कोई, और जबकि ये कि तुम्हारे पास हम में से कोई मर्द भी आए अगरचे वो तुम्हारे दीन पर हो, यानी अगरचे वो मुसलमान ही क्यों ना हो, लेकिन हम में से अगर कोई मर्द तुम्हारे पास आए तो तुम उसे वापस कर दोगे। तो मुआहदे के ये अल्फाज जो हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी तरफ इशारा करके हज़रत उम्मे कुलसूम के भाइयों को वादे कर दिया कि ये मुसलमान औरतें जो हैं ये यहाँ पर जो आ रही हैं वो तुम्हें वापस नहीं की जाएगी, क्योंकि मुआहदे की शिक से, मुआहदे की रूह से तो सिर्फ मर्द जो है वो इस एग्रीमेंट के तहत अफेक्टिव होते हैं या इस एग्रीमेंट के तहत आते हैं। तो लिहाजा यही वजह थी कि इस शिक के बारे में या इस वाक्य के बारे में जो मुशरिकीन मक्का हैं या कुरैश जो हैं उनकी तरफ से कोई रद्द अमल नहीं आया, क्योंकि उनका एग्रीमेंट जो है वो तो इसी तरह से तयशुदा था। अब जब ऐसा मामला हुआ हज़रत उम्मे कुलसूम के जब मामला हुआ तो उसके बाद तो बहुत सारी औरतें जो हैं वो मक्का से जो मुसलमान थी लेकिन उनके शोहर जो हैं वो काफिर थे, तो वो मक्का से मदीना हिजरत करके आईं। तो इस सूरत में ये अब एक सिचुएशन होगी कि अब बहुत सारी औरतें जो मक्का से मदीना की तरफ हिजरत करके आ रही हैं, तो क्या वो वाकई वाकई मोमिना हैं, क्या वो वाकई सिर्फ अपने दीन की खातर हिजरत करके आई हैं या किसी दूसरा मकसद के हासिल करने के लिए, या जैसा कि किसी आ, आ, किसी मुसलमान मर्द की मोहब्बत में आ गई हैं या किसी साजिश के हिस्सा बनकर कोई जासूसी वगैरह करने के लिए मुसलमानों का भेद या लिबादा ओढ़ कर आ रही हैं। तो इस बात को जांचने परखने के लिए अल्लाह ताला ने ये आयत जो है इसमें कुछ अहकाम दिए, कुछ गाइडलाइंस दी, तो जो तुम औरतें तुम्हारे पास हिजरत करके आएँ तो उनसे उनकी थोड़ी आजमाइश कर लो, उनका थोड़ा जांच परख कर लो, उनसे कुछ क्वेश्चन आंसर करके अपनी सी तसल्ली कर लो, गो के अल्लाह ताला ही खूब अच्छी तरह से जानता है उनके दिलों में कि ईमान जो है वह कैसा है, लेकिन उसके बावजूद तुम अपनी सी तसल्ली जो है वह कर लो, और अगर तुम्हें तसल्ली हो जाए कि हाँ वो वाकई ईमान वाली हैं तो फिर तुम उन्हें वापस मत करो। इसका मतलब बराह रास्त ये निकलता है कि अगर तुम्हें किसी औरत के मोमिना होने पर शक हो या उसके किसी नीयत के ऊपर तुम्हारा कोई शक आ जाए तुम्हारे उस इन्वेस्टिगेशन में या तुम्हारे उस एग्जामिनेशन में, तो फिर तुम उन्हें वापस भेज दो मक्का की तरफ या वहां पर रहने की इजाज़त मत दो। अब इसी से मिलता जुलता एक वाक्य जो है उससे अगली आयत में आएगा, वो भी हम अभी से डिस्कस कर लेते हैं ताकि अगली आयत में रुके बगैर फिर हम उसको कवर अप कर जाएं। तो ये सिलसिला जो है ये ख्वातीन का या मोमिनात का ये सिलसिला चल पड़ा और बहुत सारी मोमिनात जो है वो मक्का से मदीना जो है वो हिजरत करके आई। अब उसमें दो पहलू, एक पहलू ये भी नज़र आया कि क्या वो मुसलमान औरतें जो अब हिजरत करके आई हैं काफिरों से, तो क्या वो अब पहले उनके जो काफिर और मुशरिक खावन जो है क्या वो उनके साथ उनका रिश्ता इज़दवाज जो है वो कायम रह सकता है, क्या वो अभी तक उनकी बीवियां जो हैं वो रहेंगी। तो इस सूरत में वाज़े तौर पर आगे अहकाम मिलते हैं कि ऐसी सूरत में उनका जो रिश्ता है अज़दवाज जो है ज़ोजियत का जो रिश्ता है ताल्लुक जो है वो इमीडिएटली ख़त्म हो जाएगा। लिहाजा उन औरतों को चाहिए, क्योंकि वो औरतें अपनी मर्ज़ी से इस्लाम कबूल करके आई हैं, लिहाजा वो खुला वाला जो मामला है उसी तरह से इसको डील करते हुए उन औरतों को चाहिए कि वो अपने महर जो उन्होंने अपने मुशरिक और काफिर खावंदों से ले लिए उनको उनके महर जो है वो वापस कर दें। और इसी तरह से फिर फर्दर उसकी क्लैरिफिकेशन में दूसरा जो पॉइंट के क्या काफिर मर्द जो है जो कि सॉरी मुसलमान मर्द जो है जो कि हिजरत करके आ गया, तो क्या उसका भी रिश्ता इज़दवाज जो है वो ख़त्म हो जाएगा, ताल्लुक जो ख़त्म हो जाएगा बीवी का, तो उसका भी जवाब हमें मिलता है कि हाँ मुसलमान मर्द जो है उसका भी मुशरिका औरत के साथ निकाह जो है वो जायज़ नहीं है, वो ख़त्म हो जाएगा। तो और क्योंकि मुशरिका औरत ने अपने खावंद की तायीद नहीं की, अपने खावंद की जो मतलब
पैरवी नहीं की, तो लिहाजा वो मुशरिका औरत के ऊपर भी उसी तरह से खुला वाला जो मैटर है वो इम्प्लीमेंट होगा कि मुशरिका औरत से भी अपना मेहर जो है वो वापस ले लो, क्योंकि वो खावंद की मर्जी के बगैर अपनी मर्जी से इस्लाम में दाखिल नहीं हो रही। तो लिहाजा वो जो मुशरिका औरतें जो हैं वो भी अपना मेहर जो है वो अपने जो मुसलमान मर्द हैं जिनके साथ पहले उनका निकाह था, निकाह ख़त्म हो गया, अब वो मेहर जो है वो वापस कर दें। इसी सिलसिले में फिर आगे चलकर सिचुएशन ये भी होगी जब ये हुक्म दिया अल्लाह ताला ने मुसलमान औरतों से, मोमिन औरतों से, कि अपना मेहर जो वापस करके अपना जो रिश्ता जो है वो ख़त्म कर दो अपने काफिर खावंदों के साथ। तो मुसलमान औरतों ने तो उसके ऊपर सर तस्लीम खम किया और वो रेडी हो गई कि ठीक है हम अपना मेहर जो है वो वापस करती हैं। लेकिन उसके बरक्स जो दूसरी सिचुएशन थी कि मुशरिका औरतें जो हैं जो कि मक्का में थीं, उन्होंने फिर यानी कि इनकार कर दिया मेहर जो है वो वापस करने के लिए। तो ऐसी सिचुएशन में कैसे टैकल किया जाए कि वो मुसलमान जो मर्द हैं वो तो हकदार हैं कि उनको मेहर वापस मिले, लेकिन उनको मेहर वापस करने से इनकार कर दिया। तो ऐसी सूरत में भी आगे हमें गाइडलाइन मिलेंगी कि अगर कोई इस तरह की सिचुएशन हो जाए तो फिर दो तरह से उनको डील करना है। एक तो ये पॉसिबिलिटी है कि जो मुसलमान औरतें मदीना में हैं उनका मेहर जो वापस करना है तो वो मेहर वापस करने के बजाय उसको अनाउंस कर दिया जाए कि ये इस औरत का इतना मेहर जो है वो वाजिबुल अदा था मक्का के इस काफिर मर्द के लिए, तो वो उस औरत से हमने वसूल कर लिया। ये यानी कि इस्लामी रियासत जो जो हुक्मरान है उनके मातहत ये मामला आ गया कि औरतों से तो मेहर ले लिया लेकिन वापस मुशरकीन की तरफ नहीं भेजा और ऐलान आम कर दिया या उनको खबर पहुंचा दी गई कि तुम्हारा ये हिस्सा जो है, क्योंकि तुम्हारी ये औरत, तुम्हारी ये मुशरका औरत जो है वो अपना हिस्सा या अपना मेहर जो है वो अपने खामन को, अपने सबका शोहर को जो कि मुसलमान हो चुका है नहीं लौटा रही, तो लिहाजा उसकी मद में इसको एडजस्ट कर दिया जा रहा है। ठीक है। और या दूसरी सिचुएशन ये हो सकती है कि माले गनीमत से जो इन ऐसे काफिरों के साथ जो लड़ी हुई जंग के नतीजे में जो माल हासिल किया उस माल से फिर उस मुसलमान मर्द का जिसको उसका हक जो है मेहर जो है वो वापस नहीं मिल रहा उसको वो हक जो है वो अदा कर दे सल्तनत जो है या रियासत जो है या जो हुक्मरान है उस वक़्त के। तो ये सारी आयात जो है, ये सारी तफसील जो है ये एक ही दफ़ा हमने इसीलिए समझ ली ताकि आगे वाली आयात जो है वो हम आसानी से कवर करें। और एक और वाक्या जो है या एक और मामला जो है वो आगे चल के हम देखेंगे कि जब ये सिलसिला बड़ा मुसलमान औरतों का मदीने में आना और मतलब इस दायरे में दाखिल होना, तो उसको देखा देखी एक तो बहुत सारी औरतें भी वहाँ पर आईं और दूसरा फिर बहुत सारी जो नॉन मुस्लिम लोग थे वो भी जोक दर जोक जो हैं वो मुसलमान होने लगे, नॉन मुस्लिम मुशरिक जो हैं, खासकर ये फतह मक्का के करीब करीब की आयात हैं। तो फतह मक्का जैसे ही हुआ तो उसके बाद तो ये एक तांता बन गया कि किस तरह से लोग जो हैं वो इस्लाम में दाखिल हो रहे थे। ऐसी सूरत में जो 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 मुसलमान मर्द हैं उनके साथ तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो खुद बैत लेते थे, उनके हाथ में हाथ पकड़ कर या हाथ के ऊपर हाथ रख के बैत ली जाती थी मुसलमान मर्दों के साथ, लेकिन मुसलमान औरतों के साथ बैत किस तरह ली जाए उसके बारे में एक तो ये है कि मुसलमान औरतों से ख़ास तौर पर कुछ हिदायत मिली कि उनसे इस तरह से बैत ले लो या उनसे इस तरह से मतलब अंडरटेकिंग ले लो कि वो ये मामलात अपने दुरुस्त रखेंगी। आप इस्लाम के बुनियादी अरकान जो हैं नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात वगैरह वो तो हैं ही, वो तो कलमा मतलब जैसे ही वो इस्लाम में दाखिल हुए वो सारा कुछ, लेकिन उसके अलावा कुछ और मामलात हैं जिसमें औरतों को ख़ास तकीदी तौर पर उसमें मतलब उनसे वादा या उनसे एक अंडरटेकिंग ले ली जाए कि तुम जिस जिना के मामले में या झूठ करने के मामले में या तोहमत लगाने के मामले में तुम जो है वो थोड़ी एहतियात बरतोगी और जो वो ये वादा कर ले उससे तुम उससे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो बैत ले लें। और बैत लेने का तरीका औरतों से जो है वो भी मुख्तलिफ अंदाज से जिक्र होता है हदीस में, क्योंकि मर्दों के साथ तो बिलमुसाफा जो है वो होता रहा लेकिन औरतों के साथ औरतों को छूना या उनको लम्स जो है वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इससे बहुत सख्त इज्तनाब उन्होंने किया। तो उसके मुख्तलिफ तरीके जो हैं वो मतलब मिलते हैं, जैसा कि एक कपड़ा जो है वो एक तरफ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पकड़ा और दूसरी तरफ वो उन औरतों ने जो कि बैत के लिए आई हैं, तो इस तरह से बैत हो गई। या पानी के एक कटोरे में एक बर्तन में
एक बर्तन में पानी लेकर एक साइड पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसमें हाथ डाल दिया और दूसरी साइड पर उन औरतों ने उसने हाथ डाल दिया, तो इस तरह से। लेकिन ज़्यादातर जो है वो ज़बानी कौलो करार जो है वही नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बैत के लिए काफ़ी था। और उसके अलावा हज़रत उमर को भी फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुख्तलिफ़ मौके पर अपॉइंट किया कि वो भी मुख्तलिफ़ लोगों के साथ इस तरह से बैत ले सकते हैं जाकर। दोबारा ये मौजूदात सारे के सारे जो हैं वो हम अगली आयात में हम देखेंगे आगे, तो इनको हम जहन नशीन करते हुए आगे अब जब बढ़ेंगे तो याद दहानी के तौर पर भी आ जाएंगी और हम आसानी से इनको कवर भी करेंगे इंशाल्लाह। तो दोबारा देखते हैं औज़ुबिल्लाहिमिन शैतानिर रजीम आयत नंबर 10 के शुरू से। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा जाअकुमुल मुमिनातु मुहाजिरातिन फ़म्तहिनूहुन्ना। ऐ ईमान वालों, जब आएँ ईमान वालियाँ तुम्हारे पास हिजरत करके, हिजरत करने वालियाँ, तो तुम उनकी आजमाइश कर लो, उनकी कुछ जांच पड़क कर लो, कुछ उनके बारे में मतलब मामला जो हैं उनको क्लियर कर लो। अल्लाहु आलम बी ईमानिहिम, अल्लाह खूब जानने वाला है उनके ईमान को। ये अल्लाह ही है कि जो उनके दिल में क्या है, उनके ईमान की कैफियत क्या है, वो तो सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह ही खूब अच्छी तरह से जानता है। लेकिन इसके बावजूद फाइन आलिम तुम उमिनातिन, फिर अगर तुम जान लो तो उन्हें जान लो उन्हें अगर तुम उन्हें जान लो कि वो ईमान वालियां हैं, कि वो वाकई ईमान वालियां हैं, तुम उनकी जांच परख करके जब तुम्हें तसल्ली हो जाए कि हाँ वाकई वो ईमान वालियां हैं, किसी बुरी नीयत से या किसी मादी नीयत से के तहत वो यहाँ पर नहीं आई बल्कि अपने दीन की वजह से, अपने ईमान की वजह से यहाँ पर हाजिर हुई या मदीना में आकर, तो फला तरजिउहुन्ना, तो तुम मत वापस लौटाओ उन्हें, वापस करो उन्हें इलल कुफारी, कुफार की तरफ। तो फिर उन्हें तुम कुफार मदीना या सॉरी कुफार मक्का या मुशरिकीन मक्का की तरफ वापस करने से इनकार कर दो, वापस मत भेजो। ला हुन्ना हिल्लुन, इसका दूसरा मतलब जो है कि अगर तुम्हारे इम्तिहान पर वो पूरा ना उतरे तो फिर उनको तुम्हें वापस कर दो। ये उसमें एक मफी मफहूम जो है इसका हमें निकलता है। ला हुन्ना हिल्लुन लहुम, ना और वो औरतें हलाल हैं उनके लिए यानी उन काफिर मर्दों के लिए जो उनके पहले खावन थे, वला हुम युहिल्लुना लहुन्ना, और ना ही वो काफिर मर्द जो हैं वो हलाल हैं उन औरतों के लिए, यानी काफिर मर्द और काफिर औरतें, सॉरी काफिर मर्द और मुसलमान औरत या काफिर औरत और मुसलमान मर्द, ये दोनों एक दूसरे के लिए रिश्ता ज़ौजियत के लिए हलाल नहीं है। इसके लिए एक्सक्लूजन जो है वो अहले किताब की है, यहूदी या ईसाई अगर औरत है तो वो उसके साथ मुसलमान मर्द का निकाह हो सकता है, लेकिन ईसाई या यहूदी मर्द के साथ मुसलमान औरत को निकाह करने की इजाज़त नहीं। ये एक एक दूसरा पहलू जो है वो निकलता है, लेकिन उलमा इस मैटर में भी ख़ास एहतियात करने की तरगीब देते हैं कि क्योंकि आप मुसलमानों की हालत जो है वो हम सबको पता है, तो ऐसी सूरत में कि जबकि मुसलमान मर्द जो है वो अपने हसब नसब के एतबार से, अपनी माल दौलत के एतबार से, अपने रुतबे के एतबार से बड़ा कमज़ोर हो या कमतर हो किसी यहूदी या ईसाई औरत से, तो उस सूरत में उनको चाहिए कि वो थोड़ा सा इजतनाब भी करें, गो के उसकी इजाज़त है, लेकिन इजतनाब इस वजह से कि वो जो यहूदी और ईसाई औरत है वो गलबा पा लेगी और फिर उसकी आगे नस्ल भी चलनी है तो नस्ल के ऊपर भी फिर इफ़ेक्ट आएगा। तो इस वजह से उलमा का ख्याल है कि थोड़ी सी एहतियात रखनी चाहिए, वगरना ईसाई और यहूदी के मैटर में जो औरत है उसके साथ मर्द जो है मुसलमान मर्द निकाह कर सकता है, लेकिन मुसलमान औरत के साथ यहूदी ईसाई मर्द का निकाह जो है वो नहीं हो सकता। तो बहरहाल, लेकिन मुशरिका के लिए, मुशरिका और मुशरिक के लिए तो ये बहुत वाज़े है कि अगर चाहे औरत है या मर्द है, अगर उन दोनों में से कोई एक मुशरिक है और दूसरा मोमिन है तो फिर उनके दरमियान रिश्ता इज़वाज जो है यानी ये जो निकाह जो है वो कायम नहीं रह सकता। जैसे ही सिचुएशन चेंज हुई वो निकाह जो है वो ऑटोमेटिकली बातल हो जाएगा, टूट जाएगा। तो लिहाजा जो जो औरतें जो हैं वो वहाँ पर हिजरत करके आई मुसलमान औरतें, तो उनका निकाह जो है अब वो ख़त्म हो गया उनके साथ काफिर मर्दों के साथ। इसी तरह से काफिर मर्दों का ही रिश्ता जो है सॉरी मुसलमान मर्दों का रिश्ता जो है काफिर औरतों के साथ वो भी इसी तरह से ख़त्म हो गया। तो उसी की है कि ना वो औरतें हलाल हैं उन काफिर मर्दों के लिए और ना ही वो काफिर मर्द जो हैं वो हलाल हैं उन मुशरिक औरतों के लिए, उन यानी उन औरतों के लिए। वह आतू हम
मेरे अल्फाज में अगर थोड़ा सा इसमें मेरा मफहूम जो है वो तो वाज़ है, मेरे कहने में मुझे जहन में नहीं हो सकता है कि कुछ आगे पीछे हो। अल्लाह ताला माफ़ फरमाए हमें, आमीन। वह आतू हूँ और तुम सब दे दो उन्हें, मा अनफकू, जो मेहर उन उन सब ने खर्च किया, यानी उन औरतों को कहा जा रहा है कि तुम उन और उन काफिर मर्दों को जो उन्होंने मेहर तुम्हें अदा किया था, तुम उनको उनका मेहर लुटा दो। वला जुनाह अलैकुम अंतन की हुन्ना, और जब ये काफिर और सॉरी मोमिन औरतें जो हैं वो अपना मेहर लुटा दें अपने काफिर खावंदों को, और इस तरह से उनका जो पिछला जो रिश्ता है इज़दवाज जो है वो ख़त्म हो गया, बिल्कुल ख़त्म हो गया, और उसके बाद इद्दत विद्दत वाला मामला जो है जो भी इसके एप्लीकेबल लाज हैं वो सारे के सारे मामला पूरे हो गए, तो उसके बाद फिर वला जुनाह अलैकुम, नहीं है तुम्हारे ऊपर कोई गुनाह। ये कौन किसके ऊपर? यानी तुम्हारे मुसलमान मर्दों के ऊपर, वो जो मुसलमान मर्द मदीना में पहले से मौजूद है या कोई भी मुसलमान मर्द जो है उसके लिए कोई इसमें गुनाह नहीं कि तन की हुन्ना, कि तुम निकाह कर लो उन औरतों के साथ जिन्होंने अपने काफिर खावन से अपना पीछा छुड़ा लिया है, उनको मेहर वापस अदा करके। इज़ा आतई तुमुहुन्ना अजूरहुन्ना, जब दे दो तुम उन्हें उनके हक बहर, लेकिन तुम्हारा जो उनके साथ निकाह है वो हक मेहर के साथ होगा, यानी उनके उनको मारूफ तरीके से जो भी हक मेहर जो है वो तय पा जाए, वो हक मेहर तुम्हें अदा करके तुम उनके साथ निकाह कर सकते हो। इसमें तुम्हारे लिए कोई हर्ज नहीं है, कोई गुनाह नहीं है। वला तुम सी कु भी इशमिल कवाफिरी, और मत रोके रखो तुम काफिर औरतों की अस्मतों को। अब ये मुसलमान मर्दों के लिए है कि अगर कोई काफिर औरतें तुम्हारे पास तुम्हारे निकाह में है तो उन निकाह की इस्मत जो है उसकी हिफाजत करो, और अल्लाह ताला का जो हुक्म है कि तुम्हारा निकाह बातिल हो गया तो तुम उन काफिर औरतों को अपने निकाह में मत रोके रखो, या अपने पास मत रोके रखो, या अपने अंडर अपने टाइटल में उनको मत रोके रखो। बल्कि वस आलू मा अनफक तुम, बल्कि तुम भी मांग लो उनसे जो मेहर तुमने खर्च किया, तुम भी अब औरतों को छोड़ दो, उनको फारग कर दो, और उनसे तुम अपना मेहर जो है वो वापस तलब कर लो, क्योंकि उन औरतों ने अपनी मर्जी से तुम्हारा साथ नहीं दिया, तो लिहाजा उन औरतों के ऊपर भी खुला वाला मेहर के मामले में खुला का जो कानून है वो लगा कि तुम उनसे मेहर जो है वो तलब कर लो, मांग लो, उसका मुतालबा कर लो। वल यस आलू, और चाहिए कि वो काफ़र भी मांग लें, मा अनफकू, जो मेहर उन्होंने खर्च किया। इसी तरह से काफरों का भी ये इस्तेहकाक है कि वो औरतें जो मुसलमान होकर मुसलमानों के दायरे में दाखिल हो गईं उनसे फिर अपना जो मुतालबा है मेहर जो है वो उनसे वापस मांग लें। ज़ालिकुम हुक्मुल्लाही, ये तो अल्लाह ताला का हुक्म है तुम्हारे लिए। यहकुमु बैनकुम, वो फैसला करता है या हुक्म करता है तुम्हारे दरमियान, अल्लाह ताला का हुक्म जो है, वल्लाहु अलीमुन हकीम, वो खूब इल्म के साथ और हिकमत भरा है, उसका हर हुक्म उसका हर फैसला जो है वो खूब इल्म के साथ है अल्लाह ताला का, उसके बारे में खूब अच्छी तरह से जानता भी है और बड़ी हिकमत से भरपूर भी है अल्लाह ताला का हर हुक्म और हर फैसला। वह इनफातकुम शय उन, और अगर चली जाए तुम्हारी कोई औरत, तुम्हारी कोई चीज़, यहाँ पर कोई चीज़ जो है ये औरत है, औरत का मफहूम है इसके साथ, और अगर चली जाए तुम्हारी कोई औरत, मिन अजवाजिकुम, तुम्हारी बीवियों में से, इलल कुफ्फार, कुफ्फार की तरफ, अगर तुम्हारी कोई औरत कुफार की तरफ चली जाए, यानी अगर कोई औरत है जो काफिर रह गई, जो मुसलमान नहीं हुई, तो उसके साथ रिश्ता इज़वाज ख़त्म हो गया, तो अब तो वो काफिरों के पास चली गई, अब तो वो काफिरों के हवाले हो गई, उसके साथ तो तुम्हारा कोई लेना देना नहीं रहा, तो उसकी तरफ ये इशारा है कि अगर तुम्हारी कोई औरत बीवियों में से या औरतों में से वो काफिरों की तरफ चली जाए, तो या काफिरों की होकर रह जाए या काफिर ही होकर रह जाए, तो फिर आकिब तुम, तो फिर तुम बदला हासिल कर लो, फिर तुम बदला हासिल कर लो, यानी वो मेहर जो है उसका तुम वापस तलब कर लो। और यहाँ पर ये जो बदला हासिल कर लो, इसका मानी और मफहूम जो है वो पूरे का पूरा वो उसमें आता है कि उस सूरत में कि अगर वो इनकार कर दें वो काफिर औरतें जो हैं
वो मुसलमान मर्दों को आप मेहर वापस करने से अगर इनकार कर दें तो उस सूरत में वो उनका मेहर जो है वो कैसे उनको पहुंचाया जाएगा या कैसे उनको उनका तस्वीया होगा। तो या तो दूसरी मुसलमान औरतें जो है वो अपना मेहर वापस कर रही है तो उनका मेहर जो है उनका अनाउंस करके उन मुसलमान मर्दों को दे दिया जाए उसकी उनकी कंपनसेशन के बदले, या माले गनीमत से उनकी मदद कर दी जाए। तो ये उसकी तरफ इशारा है कि तुम बदला हासिल कर लो, यानी जैसे ही तुम्हें मौका मिले, फआतू तो तुम दे दो अल्लादीन ज़हबत अज़वाजुहुम, उन लोगों को जिनकी चली गई उनकी बीवियां, यानी उन मुसलमान मर्दों को उनका जो मेहर है तुम उनको लौटा दो, या उनके मेहर को कंपनसेट करने की तरतीब कर लो उन मुसलमान मर्दों की जिनकी काफिर औरतें उनको छोड़कर चली गई, मिसला उनके मेहर के बराबर, उससे ज्यादा नहीं। इंसाफ करना है कि जितना उनका मेहर उनका हक है उसके बराबर उनको तुम कंपनसेट कर दो, मा अनफकू, जो उन्होंने खर्च किया था या जो उन्होंने तय किया था अपनी उन बीवियों के साथ। वत्तकुल्लाह, और देखो अल्लाह ताला से डरते रहो, अल्लाजी अंतुम, अल्लाह वो अल्लाह की जात जिस पर तुम बिही उसके उस पर मोमिनून तुम ईमान रखने वाले हो, वो अल्लाह जिस पर तुम ईमान रखने वाले हो, देखो उस अल्लाह का तकवा जो है वो इख्तियार करके रहो या उससे डरते रहो। यानी ये जितने अहकाम हैं इसमें तुम डंडी मारने की कोशिश मत करना, अगर तुम डंडी मारोगे तो हो सकता है कि किसी किसी इंसान को तुम सेटिस्फाई कर लो, लेकिन अल्लाह तुम्हें खूब अच्छी तरह से तुम्हारे सारे मामलात को जानता है, लिहाजा तुम पूरी ईमानदारी के साथ अल्लाह ताला के इन अहकामात को मानो और उसके मुताबिक जो भी मामला है उसको तुम लेकर चलो, और अल्लाह से डरते रहो, क्योंकि अल्लाह ताला बहुत सारी जगहों पर है कि वो खूब अच्छी तरह से जानता है जो तुम जाहिर करके कर रहे हो और जो तुम छुपा कर रहे हो। या अय्युहन नबी, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इज़ा जाअकल मुमिनात, जब आए तुम आपके पास ईमान वालियां। अब ये दूसरा मौजू जो है यहाँ से शुरू होगा कि जब वो मुसलमान औरतें जो हैं वो हिजरत करके आपकी तरफ आ रही हैं, या कोई मुसलमान जो है वो इस्लाम के दायरे में शामिल हो रही है, तो उनके साथ बैत लेना जो है, बैत क्या है या कैसी कंडीशन किस तरह से ली जाती थी वो हमने ऑलरेडी पहले समझने की कोशिश कर ली, लेकिन अब उसकी कंडीशन क्या है, और ये कंडीशन खासकर औरतों से मंसूब है कि औरतें जो हैं वो कुछ मामलात में कुछ कहने के कुछ सेंसिटिव होती हैं या कुछ क्रिटिकल इश्यूज होते हैं उन औरतों के साथ। तो लिहाजा जो इस्लाम के जो बुनियादी अरकान हैं, नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात और तौहीद रसालत के अलावा, ये कुछ और जो उनके मामलात हैं उनमें तुम खास कर उनसे अंडरटेकिंग ले लो, इसकी तरफ यहाँ पर इशारा है या अहकामात हैं। या अय्युहन नबी, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इज़ा जाअकल मुमिनात, जब आए आपके पास ईमान वाली हैं मोमिनात, जब आप आए आपके पास, युबा ये नका आला के, और आप देख लें कि वो औरतें बैत करें आपके साथ, वो औरतें जो हैं उनको आपके साथ बैत करने के लिए रेडी हों, वो औरतें आपके पास ईमान वाली आई हैं और वो आपसे बैत करने के लिए रेडी हों। किन बातों पर? अला इस बात पर के ला युशरिक ना बिल्लाही शैया, कि वो शरीक नहीं ठहराएंगे अल्लाह के साथ किसी चीज़ को, अल्लाह के साथ अल्लाह की तौहीद जो है उसमें किसी किस्म की कोई डंडी नहीं मारेंगी, हर तरह के शिर्क से अपने आप को बचा कर रखेंगी। मर्दों के मुकाबले में औरतों में एक टेंडेंसी ज़्यादा होती है कि वो ज़्यादा वरगलाई जाती हैं, ज़्यादा वो बातों में आ जाती हैं, जो ज़्यादा उनका रुझान जो है वो इस तरफ हो जाता है। आज भी अगर हम देखें ये पीरी मुरीदी के चक्कर में और बहुत सारे ऐसे मामलात हैं जिसमें औरतों की तादाद या औरतों की जो इन्वॉल्वमेंट है वो निस्बतन ज़्यादा है, वो ज़्यादा जल्दी से वो इस मैटर में ऐसे मैटर्स में ट्रैप हो जाती हैं। लिहाजा तौहीद का इकरार तो बुनियादी अरकान में हो गया, लेकिन बतौर ख़ास यहाँ पर है कि तुम किसी भी मामले में किसी भी चीज़ के बारे में तुम अल्लाह के साथ शरीक नहीं ठहराओगे किसी किसी चीज़ को। वला यसरिक ना, और ना ही वो चोरी करेंगे, यानी वो मुसलमान औरतें इस बात पर बैत करने के लिए रेडी हों कि वो अल्लाह के साथ किसी चीज़ को शरीक नहीं ठहराएंगे। वला यसरिक ना, और ना ही वो चोरी करेंगी। अब चोरी जो है वो भी औरतों के मैटर जो है, गो के ये मतलब लिमिट नहीं किया जाता, औरतों
मर्द जो है वो चोरी में हो सकता है बहुत ज़्यादा हो, लेकिन औरतें जो हैं वो मुख्तलिफ अंदाज बहुत सारी मामला जो हैं वो हो सकते हैं उनके साथ। बहरहाल ना वो चोरी करेंगी वला यज़नीना, और ना ही वो जिना करेंगी। जिना करने में मर्दों का मर्दों की जो कमज़ोरी है कि वो बहुत जल्दी अट्रैक्ट होते हैं इस इन फ़ाहिश चीज़ों की तरफ, तो औरतें जो हैं अगर वो उनको अट्रैक्ट करें तो मर्द जो है वो ज़्यादा आसानी से उस चंगल में फंस जाते हैं। तो लिहाजा औरतों को बतौर ख़ास पर्दे का हुक्म जो है वो बहुत अहम है इस मैटर में। बहरहाल वो जना नहीं करेंगी। अब जिना नहीं करेंगी में बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो शामिल आ सकती हैं, ना ही वो जिना की तरफ रागब करेंगी या ना ही वो इस तरह के मामलात में किसी भी इस तरह के मामलात में वो नहीं पड़ेंगी। वला यक्तुलना औलादहुन्ना, और ना ही वो कत्ल करेंगी अपनी औलाद को। अपनी औलाद को यानी इसमें इस्कात हमल वगैरह भी आ गया कि इससे पहले या इसके बाद अगर उनके उनका कोई हमल है उनके कोई काफिर मर्दों के साथ पहले उससे पहले, या कोई कोई खुदा ना खास्ता किसी जिना के मैटर में या कोई इस तरह से मामला हो गया, तो अब वो अपने उस औलाद को कत्ल नहीं करेंगी। वला या अती नबुह भी बुहतान, और ना वो बुहतान लाएंगी या लगाएंगी, यफ्तरी ना हो कि वो घड़ रही हो, ना ही वो ऐसा बुहतान बांधेंगी जिसको वो घड़ रही हो, बैन आई दी हिन्ना व अर्जुली हिन्ना, अपने हाथों और अपने पाँव के दरमियान, यानी कोई खुद से अपनी तरफ से कोई बुहतानबाजी नहीं करेंगी। औरतों का बुहतानबाजी जो है वो भी मर्दों की नस्बत जो है वो ज़्यादा क्रिटिकल होता है, और ज़्यादा मतलब मामलात में, इस मामलात में औरतें जो हैं वो ज़्यादा थोड़ी सी मतलब उनके ऐसे मैटर्स भी होते हैं, तो इसलिए कि मतलब किसी के ऊपर बुहतान नहीं करो लगाओगी अपनी तरफ से अपने हाथों और अपने पाँव, या अपने यानी अपनी तरफ से नाजायज़ तौर पर कि फलाँ ने मेरे साथ ज़्यादती कर ली, या फलाँ ने मेरे साथ ये मामला जो है वो इस तरह से कर लिया, तो ये बुहतानबाजी से वो बाज रहेंगी। वला या असीना का, और ना वो नाफरमानी करेंगी, फी मारूफिन किसी नेक काम में, और वो किसी नेक काम में नाफरमानी भी नहीं करेंगी। यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जितने नेकी के काम जो हैं वो हुक्म दिए हैं उन सब की वो पासदारी करेंगी, उन सब के ऊपर वो अमल करेंगी। इसका ऑटोमेटिकली मफहूम दूसरा ये भी मिलता है कि जो बुराई के काम है वो उनसे अपने आप को बचा कर रखेंगी, नेक कामों में वो नाफरमानी नहीं करेंगे। बुराई से अपने आप को रोकना जो है वो भी नेक कामों से में से एक काम है। फबाई हुन्ना, तो आप बैत ले लें जब वो, या जब ये औरतें जो हैं मोमिनात जो हैं ये सारी अंडरटेकिंग देने के लिए रेडी हैं, तो फिर फबाई हुन्ना, तो इस सूरत में आप उनसे बैत कर लें या बैत ले लें। वस्तग़फिर लहुन्ना अल्लाह, और आप मगफिरत तलब करें उनके लिए अल्लाह से, आप उनके हक में दुआ भी करें और उनके हक में अल्लाह ताला से मगफिरत जो है वो भी तलब करें कि अल्लाह ताला उनके गुनाहों को बख्श दे, उनके जितने मामलात उससे पहले कोई हो चुके, और उनकी आइंदा ज़िंदगी के लिए भी उनके लिए दुआ करते रहें। आप मगफिरत तलब करें उन औरतों के लिए अल्लाह से, इन्नल्लाह गफूर रहीम, के बेशक अल्लाह जो है वो बहुत बख्शने वाला और बड़ा मेहरबान है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए लोगों जो ईमान लाए हो, अब यहाँ पर दूसरा जब शुरू की आयत में जो दुश्मनों के साथ दोस्ती जो है उसकी तरफ ये दोबारा इशारा यहाँ पर आखिरी आयत में है यहाँ पर, कि ए लोगों जो ईमान लाए हो, ए ईमान वाले, ला ततवल्लौ कौमन ग़ज़िबल्लाहु, ना तो तुम दोस्ती रखो उस कौम से या उस ग्रोह से जिस पर अल्लाह ने अल्लाह का गज़ब हुआ या जिस पर अल्लाह नाराज़ हुआ या अल्लाह गुस्सा हुआ। अब ये कौन से लोग हैं, बराह रास्त देखा जाए तो ये यहूदी जो हैं वो इसमें आते हैं, लेकिन इस आयत की के मुताबिकत रखते हुए तकरीबन सारे जो तफसीरें हैं वो इस बात के ऊपर कहने के मुत्तफिक हैं कि यहाँ पर जो है वो हर तरह का अल्लाह का दुश्मन जो है, हर तरह का काफिर है, चाहे वो मुशरिक है, चाहे वो मतलब यहूदी और ईसाई है, या जो जो भी है, इवन के मुनाफिक भी इसमें शामिल है, कि जो कि इन ये सारे ऐसे लोग हैं कि उन्होंने जब अपनी ज़िंदगी को ख़त्म होने से पहले, उनकी मोहलत ख़त्म होने से पहले उन्होंने तौबा नहीं की, इस्लाम के दायरे में दाखिल नहीं हुए, तो ऐसे लोग जो हैं वो ठहर चुके कि अल्लाह ताला का गज़ब उन पर नाजिल हो कर रहेगा या हो चुका
साबित हो गया कि अब उनके ऊपर अल्लाह का गजब ही है कि आखिरत में तो उनको जहन्नम में ही जाना है। तो ऐसे लोगों के बारे में है कि ना तुम दोस्ती करो उस कौम से या ऐसे ग्रोह के साथ जिस पर अल्लाह ताला गजब हुआ या गुस्से हुआ, अलैहिम उन पर, कद या इसु, वो तो लोग जो हैं वो इस कदर मायूस हैं या इस तरह से मायूस हैं ये लोग, ये काफिर लोग हैं जिनके बारे में जिक्र हो रहा है कि ये कद या इसु मिनल आखिरती, वो आखिरत से इस कदर या इस तरह से मायूस हो, उस तरह से कमा जिस तरह से, या इस अल कुफ्फारु मिन अस्हाबिल कुबूर, के जिस तरह से मायूस हुए कुफार कब्रों वाले, जिस तरह से वो लोग, वो काफिर जो कब्रों में जा पड़े हैं वो मायूस हैं। ये जिंदा जो काफिर हैं जिनके ऊपर अल्लाह ताला ने गजब किया, ये आखरत के बारे में इस कदर मायूस हैं या इस तरह से मायूस हैं जिस तरह से वो काफिर मायूस हो चुके आखरत में अच्छे अंजाम से, जो कि कब्रों में चले जा सके। यानी वो लोग जिन्होंने कुफर करके अपनी ज़िंदगी जो है कुफर की हालत में उनका खात्मा हुआ ज़िंदगी का, तो ऐसे लोगों के लिए तो फिर जहन्नम जो है वो तो तयशुदा है, उनके लिए कोई उम्मीद नहीं कि आखिरत में उनको कोई अच्छा अजर जो है वो मिलेगा। तो लिहाजा जिस तरह से ये कब्र वाले काफिर जो हैं वो मायूस हो चुके या उनके ऊपर जहन्नम जो है वो ठहर चुकी, जहन्नम का ठिकाना, इसी तरह से ये काफिर जो अभी तक तुम्हारे साथ दुश्मनी कर रहे हैं और अभी तक अल्लाह ताला के साथ दुश्मनी जो है वो कर रहे हैं, वो आखिरत से मायूस हो चुके हैं। तो बहर यहीं पे हमारा आज का सबक ख़त्म होता है, उस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला इसमें बहुत सारे ऐसे मामलात जो छुपे हुए हैं जिनको अगर हम दोबारा से इसको अगर रिव्यू करें तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हमारे सामने आ जाएंगी जो हमें अपने गिरेबान और अपने इर्द गिर्द नज़र झांकने की तरफ भी इशारा करती हैं। तो अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें उनकी सही फहम के साथ साथ उनके ऊपर अमल करने की भी तौफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। जी, अगर कुछ इजाफा आप करना चाहें तो आप कर सकते हैं। जज़ाकुमुल्लाह खैरन कसीरा। जी, इजाज़त चाहते हैं फिर इंशाल्लाह। दुआओं में सबको ज़रूर याद रखें। अल्लाह ताला सबका हामी व नासिर हो। हमारे जितने मामलात हैं अल्लाह ताला अपना ख़ास रहम और फजल व करम हमारे ऊपर करे। हमारे जितने परेशानियां हैं, जितने मसाइल और मुश्किलात हैं, अल्लाह ताला उनमें अपनी ख़ास मदद और ख़ास रहमत अपनी हमारे ऊपर जो है वो करें। हमारे औलाद और हमारे दीगर अपने मामलात जो हैं उनमें भी अल्लाह ताला अपनी ख़ास रहमत जो है वो हमारे साथ रखें। हमारे वालदैन जो इस दुनिया में हयात हैं और सारे बुज़ुर्ग जो हैं उनको अल्लाह ताला सेहत से भरपूर ज़िंदगी अता फरमाए। जो बीमार हैं या जो इस तरह से आजमाइश में गिरे हुए हैं, अल्लाह ताला उनके साथ अपनी ख़ास शफकत और ख़ास रहमत और ख़ास मोहब्बत और ख़ास आसानी जो है वो उनको अता फरमाए। और जो इस दुनिया से गुजर गए हमारे वालदैन, हमारे बुज़ुर्ग और सारे मोमिनीन और मोमिनात, अल्लाह ताला सबको अपने ख़ास फजल करम से जन्नतुल फिरदौस में आला मुकाम अता फरमाए। रब्बि रहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा। रब्बि रहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा। रब्बि रहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन्नार। रब्बना ज़लमना अन्फुसना व इन लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल ख़ासिरीन। ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك جزاكم الله خيرا كثيرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته